और दोस्तों जिम कॉर्बेट ने बोला था कि अगर सबसे सुंदर जानवर मुझसे कोई पूछो तो वो है लेपर्ड, टाइगर नहीं है। और उसका रीजन बताया था उन्होंने, क्योंकि टाइगर के पीठ पे धारियां होती हैं रेडिश ब्राउन कलर पे, और ये ब्राउन कलर पे इस पे फूलों के निशान होते हैं, रोजेट बोलते हैं जिनको, यानी कि गुलाब जैसे फूलों के निशान, इंग्लिश में रोजेट और उर्दू में बोलते हैं गुलदार, यानी कि फूल, गुल का मतलब फूल।